मैं भी सिंधु नदी के तट पर गया। वहां एक लद्दाखी से पूछा कि इस नदी का नाम क्या है, तो बोला इंडस। तो इंडस, पूरा लद्दाख उसको इंडस के नाम से जानता है, इंडस वैली कहता है। और भारत से ज्यादा वो नदी पाकिस्तान में बहती है। लगभग 3000 किलोमीटर लंबी ये नदी संसार की सबसे बड़ी नदियों में अग्रणी है, और इसलिए और ज्यादा अग्रणी है कि सारे वेद पुराण इसके तटों पर लिखकर रचे गए। 4500 साल हो गए हैं इस नदी को सभ्यता प्रदान करते हुए, न जाने कहां कहां से गुजरी। तो किसी अंग्रेज विद्वान ने कहा पाकिस्तानियों को कि इंडस नदी जो है, इंडस रिवर तुम्हारे यहां से बहती है, इंडस से इंडिया बना है, इंडस से हिंदू बने, सिंधु बना है, सिंधु से हिंदू बना है, तो आपके देश का नाम इंडिया होना चाहिए। ये तो गलत है कि आपका नाम चुरा लिया है हिंदुस्तान ने, वो इंडिया नहीं है। आप पाकिस्तान हटा दीजिए, आप इंडिया आप हैं। खैर बरगलाने में तो वो अग्रणी रहे ही हैं सदा से, उन्होंने फूट डालो राज करो नीति अपनाई, लेकिन इंडस वहां से जाती है। अब हमारे यहां से वेद मंत्रों के उच्चारण को लेते हुए लहरों दर लहरों वहां तक गुजरते हुए कराची के पास गिरती है सागर में। तो ऐसी वो नदी देख के बागीश्री भी थी, हम भी थे, बहुत आनंद आया, बहुत आनंद आया। तो एक कविता मैंने लिखी थी, कहीं कभी नहीं सुनाई, और आगे सुनाने का अवसर मिलेगा ये भी नहीं जानता। तो ये कविता उस संप्रदाय की नहीं है जिससे हेमा मालिनी खुश हो, लेकिन आप खुश होंगे, शायद वो भी खुश होती हैं अगर संदर्भ जानती तो। सिंधु यानी धरती पर सभ्यताओं का आदि बिंदु, मेरे ही किनारे पर संस्कृतियों ने सांस ली, ये कहता है सिंधु नदी का पावन जल। वो कह रहा है मेरे ही किनारे पर संस्कृतियों ने सांस ली, मेरे ही तटों पर इंसानियत के यज्ञ हुए, गति कभी मंद ना हुई मेरी, वेदों पुराणों में वंदना हुई मेरी। गति कभी भी मंद ना हुई मेरी, गति में चंचल पर भावना में अचल हूं, मैं सिंधु नदी का पावन जल हूं। मैं नहाने वाले से नहीं पूछता उसकी जात, उसका मजहब, उसका धर्म, मैं तो बस जानता हूं जीवन का मर्म। वो लहरें जो सहसा उछलती हैं, सदा जिंदगी की ओर मचलती हैं। प्यास बुझाने से पहले मैं नहीं पूछता दोस्त है या दुश्मन, मेल हटाने से पहले नहीं पूछता मुस्लिम है या बेरहमन। आशीर्वाद दें तो भरपूर दें। मैं तो सबका हूं और सबके लिए, हर कोई प्यार से नहाए और जी भर कर पिए। छोटी छोटी सांस्कृतिक नदियां दौड़ी दौड़ी आती हैं, मुझ में सभ्यताएं समाती हैं, घुल मिल जाती हैं, लेकिन क्या बताऊं और कैसे कहूं, कभी कभी बहता हुआ आता है लहू। जब मेरे घाटों पर खनकती हैं तलवारें, गूंजती हैं टापें, गरजती हैं तोपें, होते हैं धमाके और शहीद होते हैं रणबांकुरे बांके, मैं नहीं पूछता कि वे थे कहां के, मैं नहीं देखता कि यहां के हैं या वहां के, मैं तो सबके घाव धोता हूं। विधवा की आंखों में आंसू बनकर मैं ही तो रोता हूं। विधवा की आंखों में मैं ही तो आंसू बनकर रोता हूं। मैं अर्घ्य बन जाता हूं सूर्य भगवान के लिए, मैं वजू का पानी बन जाता हूं मुसलमान के लिए। जहां नफरत अपने बीज बोती है और एक अनचाही अग्नि होती है, मैं बुझाने वाली फुहार बन जाता हूं। मैं सद्व्यवहार बन जाता हूं, मैं सद्व्यवहार बन जाता हूं। मैं मानव संस्कृति के मोटे मोटे ग्रंथों पर लहरों का चमर बन जाता हूं। मैं बौद्ध धर्म चक्र की भंवर बन जाता हूं। कभी धूप में गुनगुना होकर गुनगुनाता हूं, कभी प्यारे मीत के लिए शीत गीत गाता हूं। मैं मोहब्बत का हरकारा हूं, आसानी से नहीं हारा हूं। लेह हो या कराची, मैंने तो प्रेम की पोथी ही बांची। मैं मैत्री कराऊंगा, ये निर्णय अटल हूं। मैं जल हूं, मैं सिंधु नदी का पावन जल हूं। सीने में रहूं या पसीने में, सीने में रहूं या पसीने में, ताल में रहूं या सुरताल में, आंच में रहूं या नाच में, लहर में रहूं या नहर में, सागर में रहूं या गागर में, मेह में रहूं या लेह में, आंख में रहूं या लद्दाख में, संस्कृति में रहूं या समाज में, पूजा में रहूं या नमाज में, तलवार की धार में रहूं या धमनियों की धार में, ऐसे बहूं या वैसे, प्यारे मनुष्यों बताऊं कैसे। ऐसे बहूं या वैसे, प्यारे मनुष्य बताऊं कैसे। मैं सिंधु में बिंदु हूं,
बिंदु में सिंधु हूं, लहराते बिंबों में झिलमिलाता हिंदू हूं। हिंद की सभ्यता हर तरह पूरी है, लेकिन सिंधु के बिना अधूरी है, सिंधु के बिना अधूरी है, सिंधु के बिना। बहुत बहुत धन्यवाद। इस कविता के लिए इससे उपयुक्त अवसर कोई था नहीं, आगे मिलेगा, जानता नहीं।